तो हाय गाइस, क्या हाल चाल है तुम लोग के? कैसे गुजर रही तुम लोग की ज़िंदगी? उम्मीद तगड़ी गुजर रही होगी। तो गाइस हम खेल रहे हैं हमारी प्यारी सी माइनक्राफ्ट वाली वर्ल्ड। तो पता ही होगा अर्शमान जो है, अर्शमान का पहला वाला अकाउंट जो था वो बैन हो गया है। पता नहीं क्यों अर्शमान नए अपने अकाउंट से आए हैं, तो अभी वो इस वर्ल्ड में नहीं है। मतलब इस वर्ल्ड में तो है, इस वर्ल्ड में भी हमारे चारों मेंबर हैं। अतीब भाई भी हैं, शमीर भाई भी हैं, अर्शमान भी है। लेकिन अभी अर्शमान जो है ना, क्या नाम है वाला, जैसे अभी कहीं और स्पॉन हुआ होगा, जहाँ पे हमारा स्पॉन पॉइंट था वापस स्पॉन होगा, तो वापस आ रहा होगा वो। सही है ना यार, तो दोनों एक साथ स्पॉन हो गए। अबे नहीं आया, अर्शमान वहाँ चला गया। खैर अभी आ लो सारे, मैं सबको इधर बुला रहा हूँ बेस पर। सारे अपने बेस पे आ जाओ, कोऑर्डिनेट वॉर्डिनेट देख लो, सारे आ जाओ साथ यहाँ पे फिर। कोऑर्डिनेट्स आई -580 और 400, -500 400, बस -500 + 400 + 400। ओके, तो ये मेरा एरिया है और यहाँ पे है मेरा प्यारा सा दोस्त, दिखाया ही था मैंने आप लोगों को। तो भाई वो डिस्प्ले में हो रहा है, देख बेटा सैडल लगी। सबसे पहले भाई मेरे पास सामान देख लो, अभी तक इसके स्क्रीनशॉट ले सकूँ कि ये मेरा सामान है। सही है, इसमें से कुछ भी गायब हुआ सिर्फ सीधा शक जाएगा इन लोगों के ऊपर। ये लोग ही हैं डकैत लोग। अबे ये तो बहुत बड़े डकैत हैं। देखो मैं इन लोगों की तरह थोड़ा सा पागल नहीं हूँ, तो मैं जो हूँ, ये लोग तो हैं थोड़ा सा बाउले से, तो मैं यहाँ पे नहीं रहूँगा। मैं थोड़ा सा एक एरिया माइन करके जा रहा हूँ ज़मीन के अंदर, अंडरग्राउंड। अगेन मैं नहीं आ रहा, थोड़ी देर में आता हूँ। क्यों? विलेज मिल गया। ओ भाई यार, अतीब भाई क्या किस्मत है, इनको विलेज मिल गया। चलो अच्छी बात है, लूटो लूटो। अबे अतीब भाई अभी मोस्टली स्ट्रक्चर, अबे स्ट्रक्चर हमने बनाया ही कहाँ है कुछ। दिख गया, मैं आ रहा हूँ। चलो भाई इश्मान तो पहुँच गए, ज़रा ऊपर ज़रा जाके मिल के तो आए ज़रा हम अशु भाई से। हेलो अशु भाई, वैसे आपको तुम्हारे पास तो बहुत सामान है। हेलो ब्रदर। मेरे पास अशमान आपका सामान, तुम्हारा सामान क्या है? अबे यार तुम्हारी दूसरे वाले अकाउंट में ना, तुम्हारे हाथ में पकड़ा हुआ था, बस अब बोला तुम्हारा अकाउंट जा चुका है, तो मतलब तुम भी जा चुके हो इनडायरेक्टली। मुझे थोड़ी सी स्टिक्स की ज़रूरत है ताकि मैं क्राफ्ट कर सकूँ। मेरे पास है बेड आ गया, बस बेहतरीन हो गया। क्राफ्टिंग टेबल है तुम्हारे पास? हाँ क्राफ्टिंग टेबल, ये रही का मसला है यार, लकड़ियाँ ये रही ना, तोड़ के इश्मान इनको दोबारा रीप्लांट करना है। सही है वाह ना, तुम्हारे पास तो बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ है भाई, इसमें चोरी नहीं होना चाहिए कुछ भी बेटा। हाँ भाई, ये शेमिर को समझा दो भाई। इसने वादा करने के बाद भी भाई मेरी मैंने वादा नहीं करा था भाई। हमने जो है ना कुछ रूल्स रखेंगे। सही है, इलेक्शन करेंगे, एक बंदा लीडर बनेगा। सही है, और फिर जो है ना देखभाल के सारा काम होंगे। भाई वादा करने के बाद बंदा अपनी मम्मा की कसम खा के कर सकता है। मैंने तो जब चोरी मैंने बाद में करा था, बाद में करा था। शेमिर आप बड़े अच्छे हो अतीब भाई बड़े ही गम से दुलझ रहे हैं लग रहा है। नहीं रिवेंज तो लेना है भाई। बताओ यार एक और दफा। -500 रिवेंज तो मैं ऐसा लूंगा और नहीं 400। अब अभी ये सीन चेक कर रहे हो क्या? ये देख। हो अतीब भाई ऐसा एफिशिएंसी 5 वाला है, पता नहीं कौन सा। अब जो भी है रख लो बच्चा। भाई मेरी पूरी इन्वेंटरी फुल है भाई, रात जल्दी होने वाली है। बेड, ओ यहाँ पे मारो उनको, बेड बनाओ भाई जल्दी से। बाती भाई आप वहाँ पे सो जाना। ओ भाई ब्लैक शिप। अरे ब्लैक शिप कुछ नहीं होता, पिंक शिप होती है भाई। भाई मैं ना ऐसा बनाना चाह रहा हूँ कि ऊपर से ज़ॉम्बीज़ ना आ सके। सोए क्या? अभी रुक जाओ। अबे यार थोड़ी सी कॉबलस्टोन की कमी पड़ गई। भाई पहले बंकर में आ जाओ जल्दी से, अलग अलग कोनों कोनों में अपना बैग सेट कर लो, थोड़ा सा एरिया बढ़ा लो। या बस जो करना है अंदर अंदर करो, बाहर मत आना। भाई अंदर जाओ, बंकर के अंदर जाओ। अच्छा बस जो करना है जल्द जल्द करो यार, क्योंकि मैं जल्दी जल्दी बस ये कंप्लीट करूँ। अंदर ही आ रहा हूँ। नहीं मतलब जैसे कुछ अपनी तैयारी पकड़ लो, बेड वेड बना लो। आसमान क्या नाम है, शम्बाई के लिए बेस बना रहा हूँ। एरिया थोड़ा सा एक्सटेंड कर लो। और मैंने खाना पकाने के लिए रखा तुम्हारे। अबे सॉरी शम्बाई, मैं कॉबलस्टोन लगा रहा था, गलती से सामने आ गया। ये मेरा खाना कोई चुराए ना, भरोसा नहीं है मुझे किसी के ऊपर। अति भाई सो गए? मैं भाई मेरा बेड है वो बाउले। मैंने खाना पकाने के रखा है। अच्छा सही कुछ भी नहीं लिया मैंने उसमें से। ओके सर। मैं क्राफ्टिंग वाले मुझे भी कुछ बनाना
कसम से कुछ भी नहीं लिया मैंने। सही है भाई, गलती से बोल दिया सर, आप करिए भाई डोर बनाने पड़ेंगे पहले, वरना रात भाई। में। विच अबे भाई इरफान जल्दी हटो। ज़ॉम्बी। अबे भाई, अबे मेरा बेड पे रिस्पॉन पॉइंट सेट नहीं है। ओके इरफान, मेरा बेड पे रिस्पॉन पॉइंट सेट नहीं, बचा भाई। मेरा भी 30.1 है। अबे इरफान तो तू भाग ना। भाई मैं तो सो गया। इरफान अंदर भागो, अंदर भागो। इरफान रिस्पॉन पॉइंट सेट करो पहले आके। शम्बे हटो वहाँ से, हमें रिस्पॉन पॉइंट सेट करना है अपना। हटो जल्दी हटो। ब्लू वाला मेरा है। अबे यार मेरा मेरा अबे ये वाइट वाला तो मेरा है। अबे मेरे ऊपर मेरा है यार, मैं अभी भी लेटा अबे है। शम्बे, ब्लू वाला मेरा यार नहीं है। हाँ सही है, लेकिन जो मेरा बेड यहाँ पे रखा हुआ था वो किसने चुराया? मुझे नहीं पता यार, ये मेरा वाला मुझे लग रहा है 6 मिनट ने ब्लू वो वाले की कसम नहीं है, तेरे बेड का लेके डाय मार दिया। अल्लाह की कसम मैंने वो मैं अपने पास चेक करूं पहले। भाई मेरा ऊपर बेड था, ऊपर से मेरा बेड गायब वो कर दिया किसी ने। उठा दो भाई, मेरे मैं को लिख नहीं के पता। दे सकता हूँ 6 मिनट अपनी डाई लगाई है और कसम से नहीं है यार। ओ भाई तुम लोग बेफालतू का करते थे तो। उस्ताद सीन हो गया। अब उस्ताद मैं हाफ हार्ट हूँ, हाफ हार्ट। और मैं तुम लोग को चीज़ दिखाऊं, मेरे इन्वेंट्री में ही रखा हुआ है बेड। मारना नहीं भाई, कोई टच भी मत करना मुझे, मैं मर जाऊंगा। सो जाओ भाई जल्दी, सारे सो जाओ। अबे आती भाई, हाथ हाथ से होगा। अबे यहाँ ओपन में कौन सोता है? मोस्टर नियर बाय बोलेगा। चलो जल्दी। ओ भाई मैं सोच रहा था हमारी पहली रात कैसे गुजरेगी, बड़ी ही खौफनाक गुजरी, खौफनाक तो लेकिन अबे यार थोड़ा एरिया बड़ा तो करो शम्बा यार। वो कोना मेरा था। खाना तो नहीं लिया था तुमने मेरा? मैंने किसी का कुछ भी नहीं लिया भाई, मैं चोर नहीं हूँ। शम्बा यार ये कोना से हटाओ यार, ये कोना देखो, मैंने यहाँ पे चेस्ट भी लगाई है मैंने अपनी पहले से ही। ये अभी मैं कमरा बना रहा हूँ ना, ये देखो आप अबे अंदर चले गया ना मैं, छोड़ो। वाह सर वाह, क्या कहने हैं मैं आप। चले जाऊंगा, मैं अभी थोड़ा टाइम रुक जाओ। अबे लेकिन खाना खा लो यार। अबे ये क्या किया? यार क्या सीन है यार। अबे अशमा की तुम क्या कर रहे हो? क्या किया इसने? अबे शिवमा ने यहाँ से कमरा खोद रहे थे, इसने यहाँ से खोद दिए सारे लोग। अभी मैं एरिया बड़ा देख कर रहे रहा हो हूँ इसको, देख रहे हो? यार, मैं एरिया बड़ा कर रहा हूँ ना, अच्छी बात है। और ज़्यादा लोग आएंगे, कोई कमरे वमरे नहीं रखो, वो अपना अलग से बनाना। मैं तो एरिया एक्सटेंड कर रहा हूँ। शम्बा आपकी क्राफ्टिंग टेबल थी ना, कहाँ गई? लगा दो यार, काम है मुझे। यार इसको अब समझा लो यार, अर्शमान को। अभी हम ज़मीन के अंदर रह रहे हैं तो मिलेगा नहीं कुछ। भाई। अभी वैसे दूर हो जाओ, मैं सारा सामान तोड़ रहा हूँ मेरी चेस्ट का, प्लीज़। ओ भाई यहाँ से कोई गोल्ड वोल्ड कोई कुछ भी नहीं मत सर, लेना, आप ले लो, मैं मारूंगा। कोई करीब भी मत आना। मेरे पास गोल्ड भी है। सब है मेरे पास, बस दूर रहो। ये वाला भाई मेरा इलाका है, यहाँ पे कोई इसी में इंटरेस्ट की उसकी इसी में किसी समझ नहीं आती है तुमको। अबे कहाँ हूँ मैं? तो आगे था -4। -500। हाँ शम्बा आप आगे आने वाले होगे, बस बहुत करीब हाँ हो। हाँ दिख गया। चलो भाई अच्छी बात है। अजीब सा घर वर बनाया है इसमें। लकड़ियाँ लेता हुआ आ जाती। हैं? कितने रुपया देगा? अबे भाई इधर से केव में तो जा रहा हूँ, केव में। फर्नेस, 2 लकड़ियाँ चाहिए थी मेरी मेरे को, आप क्राफ्टिंग बनाया। टेबल। अबे यहाँ पे ना लकड़ियों की बहुत ज़्यादा कमी है, जितनी भी वो सैपलिंग मिले ना उगा दो वापस से। भैया पहले था तुम्हें पहले नीचे किसी की भी उस पर ना रिस्पॉन पॉइंट सेट कर लो जाके, सही है? भाई मेरा एक मेरे पे कर लो यार रिस्पॉन पॉइंट सेट पेंट बस। ही नहीं लगाया मैंने, शुक्र है भाई। पता नहीं किसका था, मैं कर लिया। बस टेंशन वाला सीन नहीं है। यहाँ से मेरी इसका जुगाड़ हो जाएगा, क्या नाम है, क्या बोलते हैं यार उसको? अतीत, क्या कर रहे हो? ठीक है भाई, घर रिस्पॉन्ड। अबे नहीं करो ती भाई नहीं करो। अब उसके घर पे रिस्पॉन्ड पॉइंट। हेलो मेरे, अबे रिस्पॉन पॉइंट करने दो शम्बा सेट। क्या हो गया? हेलो कैमल, अबे ये मेरा कैमल है, हट जा। मेरा इसका नाम है झिंगू। अबे झिंगू। और अब हमारी होगी दबा के प्रोग्रेस। हेलो क्या नाम है ट्रेडर भाई, क्या बेच रहे हो आप? बे बताओ तो क्या बेच रहे हो? सर जी मुझे ओए अबे इधर बिल्ली है, थू। अगर चाहिए तो ले जा। थू, इतनी बेकार चीज़, शर्म में नहीं आती। अबे ये लोग काय को मार रहे हैं मुझे? अबे हटो भाई। और वैसे इनमें से एक ब्राउन वाला होता है, ब्राउन वाला है ही नहीं आज सारे के सारे दोनों वाइट वाले हैं। मैं तो आज खाना जमा करने जा रहा हूँ। हाँ जो बात है यार, एक बोनफायर बना के ऊपर लगा दो यार कुछ। अबे कुछ तो करो, होता है ना कुछ। अबे मैंने एक आयरन पूरा भी ढूंढ लिया। पाकिस्तान अलग अलग दुनिया में घूम रहा है भाई। अबे करते हैं कुछ करते हैं। आहिस्ता आहिस्ता प्रोग्रेस होती है सर। मुर्गी बेटा कहाँ जा रही हो? मर के जले आओ जहाँ जाना है। बट ये खाना खाने दो।
मुझे थोड़ी सी डिफॉरेस्टेशन करनी पड़ेगी अभी। बटन मुझसे अपनी तरफ भी लगाया हाँ बस, लेकिन अभी मैं खाना पका रहा हूँ। अपने घर वो जो मैंने अपना एरिया बनाया। अबे कहाँ भाग गया? 2 बनाए शम्मा, क्या मैं वो इस्तेमाल कर सकता हूँ? हाँ, बस सही है। मैं इस्तेमाल कर लूँ? लेकिन जो खाना बना हुआ है ना हम्म। वो अगर उसके अंदर से गिरा हुआ हो ना वापसी हो गई। भाई आप पका रहे हो अभी? हाँ ना। अबे कोयला वोयला सब मिल गया शम भाई, वाह यार। खाने नहीं चाहिए। अबे हाँ, इसी को मैं मारने की फिराक में हूँ, ये मिल ही नहीं रहा। इधर आओ सर। अबे भागा नहीं करते। ओके भाई, हेलो सर। अबे ये बहुत डरावना नहीं है वैसे एंडर में? आ जाओ सर। भाई मारो उस्मान, मारो। ये कौन है? अबे कहाँ गया? दिख ही नहीं पीछे रहा। देखना अंधे। अबे ये आ ही नहीं रहा मारने। अबे अब मैं क्रीपर से लड़ूं, उससे लड़ूं? अबे उस्मान फाड़ना मत भाई। पता नहीं मुझे शील्ड अच्छी घड़ी में मिल गई थी। ओ एंडर पल भी मिल गई, वाह क्या किस्मत है। अबे मेरे ऊपर खाना पकाया था, किसी ने खाना तो नहीं लिया मेरा। बहुत मारता हूँ मैं। ये किसका खाना खा रहा है बेटा तू? 4 पकाए थे, चलो चारों में लगा। 2000 years later. सामे नामना वैसे भी मेरे सामे नामना हो जाता, बट शुक्र है हम बच गए। तो कॉपीराइट आएगा, ज़्यादा गाने नहीं गाओ। ओके भाई साहब, कुछ ज़्यादा नहीं हो गया जी, मतलब कुछ भी उर्दू रहना है। सबको मिलेगा, बराबर मिलेगा, सबको मिलेगा। आ जाओ। सबको मिलेगा, आ जाओ। सबको ओके ब्रदर, ये गलत है। ये ना हमारे साथ थोड़ा सा गलत फहमी हो गई है हमारे साथ। ज़ोंबी भाई देखो, ऐसा नहीं करते, गुनाह मिलता है बहुत ज़्यादा। कोयला, चलो बेसिक्स हमारी स्टार्ट हुई है। चलो मेरे पास तो है अच्छा खासा कोयला। ब्रदर बस 2 यार, कोयले की तो पूरी खदान मिलती है, हमें नहीं मिलती। मेरे को मिल गया 14 एक दफ़ा में। ओके नाइस। चलो कुछ और भी मिल गया हमें, काफ़ी सारा मिल गया शायद। अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है भाई। ये नज़र मत लगा देना भाई सारे, कोई भी। माइंड में गए है ना? बस सब अपने माइंड में गए। मैं पता नहीं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे बैठ के। मैं कौन सा गया हूँ मैं? और जो सर्डल था वो मुझे ओ भाई। मिल गई। ओ ब्रदर, भाई साहब। 2000 years later. तो हाय गाइस, दिस इज़ द सेकंड डे ऑफ माई रिकॉर्डिंग। तो गाइस आज हम खेल रहे हैं फिर से हमारी ब्लिज़र्ड एसएमपी। वैसे मैं दोबारा इंट्रो क्यों कर रहा हूँ, तो ये सेकंड डे ऑफ माई रिकॉर्डिंग है। और मुझे लीश मिली थी, मैंने वांटेड ट्रेडर को मारा था, तो उस वजह से आप देख सकते हो मैं कैमल को बांध सकता हूँ। और मेरी सैडल में से किसी ने चुरा ली, मेरी झुंगू तैयारी की, किसी ने सैडल चुरा ली। मगर क्यों? आयुष्मान भाई भी मौजूद हैं यहाँ पे। और अतीब भाई तो पता नहीं क्या बाउले हो गए हैं, हमारे बेस पे नहीं आ रहा है। हालांकि ना कहीं एक्सप्लोरेशन ही करे जा रहे हैं। करने दो भाई इनको। मैं तो जा रहा हूँ वहाँ पे। मैं दरख्त कट करे था, वहाँ से मुझे सैपलिंग मिलेगी, अपने बेस की तरफ ला के उगा दूँगा अभी। गुड नाइट गाइस, मतलब गुड मॉर्निंग। हम हो चुके हैं फिर से तैयार। अबे मैं दरख्त डिफॉरेस्टेशन करने गया था, मैं सैपलिंग उठा के लिया आया। वाह खुद, ओहो माय गॉड, कोई तो है हमारे। खाने की ज़्यादा किल्लत पड़ रही, पता है क्यों? पता नहीं, मैं मुझे ना कुछ खाने का जुगाड़ करना ही पड़ेगा। मेरे पास इतना स्टेक की स्टेक है। अगर एक स्टेक ब्रेड की बदले क्या दोगे आप? अबे भाई तू छोड़ ना भाई, क्या दे, क्या अच्छा लोगे क्या? एक स्टेक आएगा। निकल, पहली फुर्सत में निकल। ऐसा चमार दूंगा ना। अबे यार जावा में कितनी अच्छी होती है, यहाँ पे तो बड़ी बेकार है। ओके ये क्या मिला हमको? तुमने बनाया आयुष्मान रास्ता, डर्ट का रास्ता एक आने का? बस सही है।
हट जाओ क्रीपर। ओ मुझे नहीं लगा था क्रीपर ऐसा कर देगा। ओके बड़ी ही अच्छी और स्मूथ माइन मिली है हमें, अगर ये ख़त्म ना हो तो और ज़्यादा मामला। ओके ब्रदर आई थिंक इसका डी एंड था। ओके सिर्फ और सिर्फ कोल के अलावा हमें कुछ नहीं मिला, बस जो भी मिला है हम ले लेते हैं। और अब दिखाता हूँ, ये इस चीज़ की बात कर रहा था मैं, देखिए। ओके शुरुआत हुई है बट इंशाल्लाह आगे हाथ से नहीं होंगे। कोल तो बहुत है भाई, मामला पानी तो बहुत है, लेकिन अभी मेरा जो मोस्टली प्रीफर होने वाला है वो आयरन होने वाला है, क्योंकि मुझे एंड वेल मेरे पास थोड़ी सी जो स्टार्ट है वो तो आयरन ही। ओके रात हो रही है आई थिंक। सर जी आपको क्या लगा कि आप मुझसे छुप जाओगे? अरे तो बहुत पेल रहा है। ओके ब्रदर ये थोड़ा सा गलत नहीं लग रहा था भाई? तो भागने की क्या जरूरत है? बस फूड ख़त्म हो गया, आ रहे हैं वो लोग। इन्हें फाइट करवा रहा हूँ आपस में। हाँ मजा आएगा जब मैं फाइट करवा रहा हूँ। बता भाई मसला क्या है? अपने भाई के दम पे तू उछल रहा था ना, इसलिए कहते हैं अपने भाई। सबकी जगह स्केलेटन में बहुत ही बुरे हाल रहे हैं बेचारों को, हमेशा स्केलेटन लगा के चले आ रहा है। झूठ बोल दूँ लेकिन क्या हुआ? अबे स्टोरेज खुला। बस इधर कर लेंगे तो मैं हार ही जाऊंगा। तो गई हेयर वी आर बैक। अबे वहाँ पे भी तो एक माइन, वहाँ पे भी तो एक रास्ता जा रहा है। झूठ बोल लो, बेकार माइन वाइन नहीं है। अबे इतनी बेहतरीन माइन है, इतना बेकार बोल लेते यार तुम। जाओ गाइस ये हमारे साथ में थोड़े से मजाक हो रहा है। तुम्हें झूठ बोल लेते आयरन तो है ही नहीं यहाँ पे। क्या है आयरन? जैसे तुम मेरे को बोल रहा था डायमंड नहीं, लेकिन कुछ और को बर्दा रहेगा कि पता सक्सेस करो ये मिल जाती है माइन। और तुम रो रहे हो यार। अबे तो डियोराइट जो मिलते रहते हैं ना बेटा, यही बड़ी बड़ी माइनों के अंदर ना छोटी छोटी इंटरेस्ट बड़ी बड़ी माइनों तक ले जाती है। मैंने चोट लगा दिया फिर आप लोगों की तरह नहीं, मैं पूरा एरिया में मेरा छान मार। ओ भाई इसको मिली है माइन तो तोड़ लेना चाहिए मुझे लग रहा है। बताओ कहाँ था आयरन? बड़ी बड़ी माइन के अंदर छोटी छोटी एंट्रेंस। इन्हीं से मैं कॉर्पोरेट नहीं देखी, मैं झूठ भी बोल लेते काहे में ऐसे कहीं और जा रहा हूँ मैं। यार हमारे ना बेस के करीब कोई जंगल भी नहीं है लकड़ियाँ तोड़ सके, तो खुद बनाना पड़ेगा हमें जंगल। मतलब बिल्डिंग के लिए एरिया तो बहुत सारा है हमारी वाली वर्ल्ड में। और भी भाई अतीबा बेटा तुम तो गए। ओके गाइस मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। ये देखो अबे कहाँ गया? ये देखो भाई ड्राउन क्या भी तलवार है लेकिन ये मार नहीं रहा। ये देखो क्या ये पागल हो गया भाई। हेलो इसको एक हिट करके अब मारेगा तो मारेगा। आयरन की स्वॉर्ड दे दिया भाई, आयरन की स्वॉर्ड भी, हेलमेट भी और सब कुछ दे दिया भाई इसने। आयरन की स्वॉर्ड की ड्यूरेबिलिटी फुल। ब्रदर लक यार होना चाहिए इंसान का, बस लक होना चाहिए यार, लक। मुझे कहता है सिर्फ फूड की ज़रूरत है मुझे, उसकी बड़ी प्रॉब्लम हो रही है। मैं तैयारी करता हूँ फिर मिलता हूँ, बड़ी बड़ी माइन में जाने वाले हैं। 2000 years later. तो गाइस ये देखो अभी गाइस सारे के सारे मेंबर्स ऑनलाइन बैठे हुए हैं। ये रहा ब्लैक पैंथर, अरशमान,
जो कि ब्लैक ही है, काला। तो ये भी कुछ काम कर रहा है यहाँ पे। ये अतीबा, ये शमीर भाई बागड़ बिल्ला अजीब सा नाम रखा है, खाना पका रहे हैं, पकाने तो उनको खाना। अतीबा कहाँ गए? माइन पे जा रहा हूँ। तो वो माइन पे आया, तो कहता अभी जो मैंने आपको माइन दिखाई थी कि वो माइन पे मैं अभी जाने वाला हूँ। बहुत ही बेहतरीन वाली माइन है। हाँ चलो आ जाओ। बस थोड़ी सी सामान हाँ मैं आ चाहिए। गया। हाँ मैं इसमें आ गया, घर के ऊपर मैंने ही फुल खड़ा हुआ, तैयारी तुम भी बाहर कर आ ली है, सिर्फ हमें जाना है माइन में और जाके माइन लूट के ले आनी है। जाओ। शेमिर को पीछे कर दो, शेमिर तुम्हारे पीछे ही आ रहा है। वे ये दोनों की टीम है, फिर आखिर टाइम पे नहीं बोलना दोनों के दोनों। इन दोनों की है, अभियान और अर्तीब की। भाई टीम में नहीं है भाई। नहीं ना, कोई नहीं है, हम लड़ रहे हैं या हमने किसी को मारा। अबे नहीं आओ यार शम भाई, हम लोग को जाने दो यार। पेल देंगे हम, तेरे को बता रहा हूँ, सामान भी ले लेंगे। इतना बहुत चीज़ तुम्हारे पीछे ही आ रहा है, कौन आ रहा है तुम्हारे पीछे? तुम लोगों से बेहतरीन माइन है। वो देख लेंगे हम खुद ही। गाइस हियर वी आर इन दैट माइन जिसका हमें इंतजार था बड़ी ही बेसब्री से। आज बिल्कुल तैयारी से आया है। वो कौन अब इधर तो साइड टॉर्च किसने लगाई हुई है पहले से? मैं घुसा था शायद से, इसी के अंदर से तो आयरन ले लेकर आया हूँ मैं। अबे जा, ये इतना साइड तो लिया होगा। ओके माइन जो है ना, कैसा लगा? इधर तेरे को भी जाना है ना, तेरे को भी जाना है। अबे नीचे कहाँ चली गई? अबे भाई लो लो, चेक करो बेटा, इसमें मत करो हमारे गेम में। माइनक्राफ्ट एक वर्ल्ड हटाने का कह रहा है। तो भाई तो सारे क्रीपर होगा, मैं क्या करूँ? अबे एक क्रीपर के पास जाओ, सबको मैं उधर चाहता ही हूँ बुला वॉल स्केलेटन मुझे मारे, जो कि इसको लग जाए। लो बेटा वो मार ही नहीं रहा, मैं कहता मुझे भाग जाना चाहिए थोड़ा सा ना। तो गाइस थोड़े से बुरे हालात हो गए हैं हमारे। सॉरी ओके भाई, मैं तो मजाक कर रहा था। ओके लोग मेरे पीछे आ रहे हैं। ओके पहले खाना खा लें, जैसे खाना खाने बैठा वैसे ही आ रहा है। ओके अबे भाई नहीं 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 ले अभियान भाई क्या हाल है? और लो बुझियो अभियान करने पे। मुझे लगा वो पानी फैला हुआ। ओके अबे ये भी तो लो। याद ना, मरा कहाँ पे था? अबे यार देख ताना मार। नहीं तो मार रहा है बेटा बच्चा, तो मुझे भूल उठाते हो। कोई आ रहा है आप कहाँ पे हो? उसी के अंदर। तुम्हारे हाँ मत ना। आ रहे हैं। ओके गाइस बहुत सारी थोड़ा सा नुकसान के बाद ओके भाई मुझे लगा ही था कोई तो आ रहा है। पहले देखकर मरना। यहाँ पे क्रीपर फट गया घर के अंदर, तुम्हारा बेड टूट गया। अबे भाई क्या सॉरी यार, पीछे। क्रीपर आप अंदर लेके आ गए थे? हाँ पीछे मुड़ो जरा। भाई कितना झूठ बोलते हो, वो भी इतनी ठंडी मारी है ना, तो मैं सच बता रहा हूँ। तो तुम डायरेक्ट ही बैठे हो। मेरे को माइनिंग देखने जाना। थैंक यू ज़ोंबी सर। अबे वो घर के अंदर आइए कहीं से। पहले टॉर्च लगाओ ताकि और ना। अबे ये लो ये बच्चे और सबसे पहले बच्चे को। बड़ा बहुत पड़ता बच्चा। अबे बच्चे के साथ चाचा भी आ गए। नहीं मरूंगा नहीं। अबे तुम मरा। ये तो मैं तो गया। उधर अंदर छुप जा। मेरे पास ब्लॉक भी तो नहीं निकाले हुए मैंने। वो आ भी रहा है, वो देख भागा। अबे जल्दी लग ब्लॉक। ऊपर से तो नहीं आता ना, चल तो रहा है बेटा, आ जाएगा। बस ये काम हुआ है। अबे भाई इसी में तो अभियान। हाँ अभी मेरे सामने इस वक्त में है। हाँ और बड़ा पानी मेरी माइन है। गया मैं। वो जने का ज़्यादा सामान जाके निकल भाई। नहीं
अबे यार भाई इतनी सॉरी। पहले ही तोड़ लिया था ये। अभी तक मेरी स्टार्ट नहीं हुई। ये शेमी मेरा पेट भी फटा था। अरे भाई मैंने कुछ भी नहीं करा। मेरे साथ ये सीन हुआ हुआ है, रेटिंग वर्ल्ड ही लिखा हुआ है। कुछ भी नहीं हुआ, वरना बियान अभी मरा था। बियान वो बताना -200 ये चीज़ अबे इतनी बेहतरीन माइंड में और क्या चाहिए इंसान को, बस ये मिल जाए तो। गाइस देख सकते हो ये कितनी बेहतरीन चीज़ मिली है मुझे अभी के अभी। तो अपन माला माल होने वाला है भाई साहब। अबे अबे मैं कहाँ फंस गया। ओके दो जगह से मार पड़ रही है मैं कहूँ। क्या करता हूँ ये खुद ही मर जाए। अभी ऊपर से कैसा मौसम हो रहा है। मेरे पास 2 रह गए। टॉर्च लगाई जाए ताकि और स्पॉन ना हो इन जैसे। आसमान में ऊपर जा रहा हूँ, टॉर्चेस बना के आता हूँ। सही है। यार मेरी शॉर्ट की ड्यूरेबिलिटी बहुत ज़्यादा कम है, मैं दुनिया इसको भर की torches कम लगा नहीं दूँ। कर सकता चाहता। हम्म। क्या हुआ थी भाई? टॉर्चेस चाहिए यार। जो मेरा आपने मुड़ के देख लिया वो मैं देख चुका हूँ। क्या देखा आपने? नहीं मैंने कुछ भी नहीं देखा। तो वॉल्यूम में यहाँ पे तो कुछ ना कुछ आएगा है। यही होगा ना। हाँ बोल रहा नहीं तो गाइज अब इसके बाद जो हुआ वो बहुत ज़्यादा बुरा हुआ मेरे साथ। ओ भाई मैं लावा में गया। अल्लाह हाफिज़ गाइज। और अभियान डेड हो चुका है सारे सामान के साथ लावा में गिर के। ओहो हाँ, ये कुछ तो होगा। बहुत मज़ेदार चीज़ हुई है। सब सामान लावा में लेके मर गया है अभी हम।